அது வீடியோ நான் காத்துக்கிறேன். கொஹந்த எக்ஸல் மாஸ்டரில் போர்ட்ஃபோலியோ ரிஸ்க் ஹோயில் அப்படி ஆ வீடியோட அப்படி மே வீடியோட டேட்டா எடுக்க தீனா ஸ்டோக் தான் அப்படி தீர தீனா ஸ்டோக் தகே வெயிட் அப்படி தீர தீனா அப்படி பலம் மே வெளியே வீட்டுக்கு யூஸ் கரல கொஹந்த போர்ட்ஃபோலியோ சமஸ்த போர்ட்ஃபோலியோ ரிஸ்க் ஹோயான விதியை இதெல்லாம் அப்படின்னு ஸ்டோக் டிக்கெட் அதாவது ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயாகணும் ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயாங்க அப்படி இப்படி ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயான ஃபார்முலாக யூஸ் பண்ணல ஃபங்க்ஷனுக்கு யூஸ் பண்ணல ஃபங்க்ஷனுக்கு தங்க லேசி விதியை மே ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயாண்டு அப்படி மே விதியிடம் ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயணும் இதெல்லாம் அப்படி ஃபார்முலாக யூஸ் பண்ணல ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயணும் ஃபார்முலாக யூஸ் பண்ணல ரியல் ரிட்டர்னுக்கு ஹோயாங்க ஈக்குவல் காலம் பிரகட்டே அக்கு ஓப்பன் கரல மீ கரண்ட் ப்ரைஸு பீஸ் எல்லாம் அடுக்கிறோம் ப்ரீவியஸ் ப்ரைஸுக்கு கலின் ப்ரைஸுக்கு இட் பாஸ் அப்படி பிரகட்டே க்ளோஸ் கரல இட் பாஸ் ஏ ஆகி அப்படி விதண்டோம் அவை பிரகட் திகாக் ஓப்பன் கரல மீ கரண்ட் ப்ரைஸுக்கு மீ ப்ரீவியஸ் ப்ரைஸுக்கு எடுத்துக்கிறோம் ඊට පස්සේ මෙතන අපි එක බ්‍රැකට් එකක් ක්ලෝස් කරනවා ඊට පස්සේ ඒක බෙදනවා අපි දෙකෙන් ඊට පස්සේ ආයෙ මේ අපි ඕපන් බ්‍රැකට් දෙකක් ඕපන් කරා ඒ හින්දා අපි අන්තිමට තව බ්‍රැකට් එකක් ක්ලෝස් කරනවා ඊට පස්සේ අපි එන්ටර් කරනවා එතකොට මේ විදිහට අපිට ෆෝමුලා එක යූස් කරලා හොයාගත්ත රියල් රිටර්න් එක එනවා ඊට පස්සේ අපිට පුළුවන් මේක ඩ්‍රැග් කරන්න පහළට යනවා ඊට පස්සේ ඒ විදිහට තමයි අපි ස්ටොක් එක හේවේ අපි ස්ටොප් බී එකත් ඒ විදිහට හොයාගමු ඉක්වල් බ්‍රැකට් එකක් ඕපන් කරලා කරන්ට් ප්‍රයිස් එකෙන් අඩු කරනවා ප්‍රීවියස් ප්‍රයිස් ඊට පස්සේ බ්‍රැකට් එක ක්ලෝස් කරලා ඊට පස්සේ දෙදීමේ ලකුණු ගහලා ආයෙ බ්‍රැකට් දෙකක් ඕපන් කරලා කරන්ට් ප්‍රයිස් එක ප්ලස් ප්‍රීවියස් ප්‍රයිස් එක ඊට පස්සේ බ්‍රැකට් එක ක්ලෝස් කරලා ඊට පස්සේ ඒ අගේ බෙදනවා දෙකෙන් ඊට පස්සේ ආයෙ බ්‍රැකට් එක ක්ලෝස් කරා ඊට පස්සේ එන්ටර් වුණා ඊට මේ විදිහට ස්ටොප් බී එකේ රියල් රිටර්න් එක එනවා ඊට පස්සේ අපිට පුළුවන් මේකත් ඩ්‍රැග් කරන්න ඕන විදිහට ඊට පස්සේ ওই විදිහට තමයි අපි ෆෝමුලා එකෙන් හොයන්නේ මේ රියල් රිටර්න් එක ඊට පස්සේ අපිට ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරලා රියල් රිටර්න් එක හොයන්න පුළුවන් ෆන්ක්ෂන් එක තමයි ln ෆන්ක්ෂන් එක අපි ඊක්වල් ගහලා ln ෆන්ක්ෂන් එක ඕපන් කරලා මෙතනදී අපි කරන්නේ මේ කරන්ට් ප්‍රයිස් එක බෙදන්න ඕන ප්‍රීවියස් ප්‍රයිස් එකෙන් ඊට පස්සේ අපි මේ බ්‍රැකට් එක ක්ලෝස් කරනවා ඊට පස්සේ මෙතන දැන් අපිට දීලා තියෙන ප්‍රයිස් ස්ටොකේ ප්‍රයිස් එක විතරයි අපිට ප්‍රයිස් එකත් එක්ක ඩිවිඩන් දීලා තිබ්බොත් මේ තියෙන කරන්ට් ප්‍රයිස් එකට අපි එකතු කිරීමේ ලකුණ ගහලා මෙතන එකතු කිරීමේ ලකුණ ගහලා ඒ ඩිවිඩන් තියෙන සෙල් එක සිලෙක්ට් කරනවා එතකොට අපිට ඊට පස්සේ ඒක බෙදන්න පුළුවන් මේ ප්‍රීවියස් ප්‍රයිස් එකේ ඒ විදිහට තමයි අපි රියල් රිටර්න් එක හොයන්නේ මේ අපිට ඩිවිඩන් දීලා තිබුණා ඊට පස්සේ මේක ඩිවිඩන් නැති වෙනද මේ විදිහට ටයිප් කරලා එන්ටර් කරමු ඊට පස්සේ මේ ආන්සර් එකම අපිට එනවා මේ ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරලා ඊට පස්සේ අපිට බයික ට්‍රැක් කරන්න ඊට පස්සේ අපි ස්ටොප් බී එකෙත් ඔය ln ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරලා කරන්ට් ප්‍රයිස් එක බෙදනවා ප්‍රීවියස් ප්‍රයිස් එක ඊට පස්සේ බ්‍රැකට් එක ක්ලෝස් කරලා එන්ටර් ඊට පස්සේ ඒකත් අපිට පුළුවන් මේ විදිහට පහලට ගන්න ඔය විදිහට තමයි ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරලා අපි රියල් රිටර්න් එක හොයන්නේ මෙතන අපි ෆෝමුලා එක යූස් කරද්දි මේ අගේ ආවේ අපිට මෙතන ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරද්දි මේ අගේ එතන වෙනසක් නෑ ඇකුරේට්ම එක තමයි මේ ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරලා වැලියු එක හොයාගන්න විදිහ ඊට පස්සේ අපිට පුළුවන් මේ වැලියු එක රියල් රිටර්න් එක යූස් කරලා එක්ස්පෙක්ටඩ් රිටර්න් එක හොයන්න එක්ස්පෙක්ටඩ් රිටර්න් එක කියන්නේ මේ රියල් රිටර්න් එකේ ඇවරේජ් එක අපි හොයමු ඉක්වල් ඇවරේජ් ෆන්ක්ෂන් එක ඕපන් කරලා මේ ස්ටොක් එකේ රියල් රිටර්න් එක අපි මෙතන සිලෙක්ට් කරනවා ඊට පස්සේ බ්‍රැකට් එක ක්ලෝස් කරලා එන්ටර් වුණා මෙතනදී අපි ගත්තේ ෆන්ක්ෂන් එක යූස් කරලා හොයාගත්ත වැලියු වගේ ඊට පස්සේ අපිට පුළුවන් මේ වැලියු එක මෙතන ඩිටෙක්ට් කරාම ස්ටොප් බී එකෙත් එක්ස්පෙක්ටඩ් රිටර්න් එක ගන්න ඊට පස්සේ අපිට තියෙන්නේ වේරියන්ස් එක හොයන්න වේරියන්ස් එක හොයන්න කලින් අපි මේ කොලම් හතරේ වැලියු එක ගමු
මෙතන තියෙන්නේ ස්ටොක් කේගේ real return එකකින් expected return එක අඩු කරලා හොයන්න තියෙන්නේ මෙතන මේ යගේ මේ b එකේ ස්ටොක් b එකේ a යගේ හොයන්න තියෙන්නේ ඊට පස්සේ මෙතන a යගේට power 2 ගහලා a එන value එක තමයි අපිට මෙතන හොයන්න තියෙන්නේ මේ හතර තමයි අපි variance එක හොයද්දී අපිට ඕනි වෙන්නේ එහෙනම් අපි ඉස්සෙල්ලා a හතර හොයාගෙන ඉමු මෙතන ඉස්සෙල්ලාම අපිට තියෙන්නේ equal bracket එක open කරලා real return එකකින් අඩු කරන්න ඕන මෙතන expected return ඊට පස්සේ expected return එක fix වෙන්න ඕන f4 ගහලා අපි ඒක fix කරලා ඊට පස්සේ bracket එක close කරලා enter වුණා ඊට පස්සේ අපි මේක drag කරනවා මේ හරි මේක අන්තිමට යනකම් ඊට පස්සේ අපි stop b එකෙත් ඒ විදිහට හොයමු equal bracket එක open කරලා real return එකෙන් අඩු කරනවා expected return එක एक फिक्स इट पास ब्रैकेट क्लोज कर लास ब्रैक करता मे वैल्यूटी मेतन इतर वैल्यूटी अभी मेतन पावर टू वैल्यू होक्वल मे आगे अभी पावर टू वैल्यू अभी मे आगे सिलेक्ट कर ला पावर साइन इट पास नंबर टू का इट पास एंट ඊට පස්සේ මේකත් පහලට ගමු මේ විදිහට ඊට පස්සේ මෙතන අපි b එකේ හොයමු a value එක අපි මේ value එක select කරලා ඒක power sign එක ගාලා 2 ගහමු ඊට පස්සේ අපි රට පුළුවන් enter කරමු ඊට පස්සේ ඒක value ටික අපි මේ විදිහට ගත්තා දැන් අපිට පුළුවන් variance එක හොයන්න එක එක stock එකේ අපි බලමු function එක use කරලා वेरियंस वेरियंस ईक्वल अब मेतन फंक्शन मेतन फॉर्मूला फॉर्मूला अब हाँ मेतन मेतन अब फंक्शन हाँ अभी वेरियंस फॉर्मूला हाँ मैं अभी अवसर पावर टू वैल्यू यूज कर ला अभी एक यूज कर लो होया फॉर्मूला के विद्य वेरियंस अभी इक्वल गाला इक्वल गाला मैं एवरेज फंक्शन ओपन कर ला मैं अभी अंतिम पावर टू वैल्यू के थी ना वैल्यूस टी गो मैं विद्य सीट कर ला अभी ब्रैकेट क्लोज कर लो इट पास अभी एक मैं विद्य स्टॉप बी एक ड्रैक कर ला वेरियंस इतपा अब फंक्शन यूज कर ला वेरियंस लेसीम का बल गए अभी ईक्वल गाला वीएआरपी की फंक्शन तम अभी गाने वेरियंस इट पास अभी फंक्शन ओपन कर फंक्शन अभी वे अभी स्टॉक के एके मेतन रियल रिटर्न तोरण इट पास मेक ओके उड़ी आंसर आंसर आपटे इट पास डेक्टर इतना स्टॉक बी एके वेरियंस दूर इट पास अब स्टैंडर्ड डिविएशन स्टैंडर्ड डिविएशन की आने मे वेरियंस के स्क्वायर रूट अभी एक ईक्वल स्क्वायर रूट फंक्शन स्क्यूआरटी फंक्शन ओपन कर ला मैं वेरियंस सिलेक्ट कर ला ब्रैकेट क्लोज कर ला एंटर करना मैं विदिटे स्टैंडर्ड डिविजन स्टॉक ए के पास ड्रैक्टर स्टॉक बी एक स्टॉक बी एक वेरियंस मैं विदिटे गंडपुर इट पास अभी को वेरियंस कोवेरियंस फैन किया कोवेरियंस फैन कल मेतन अब कुलम फील कर फॉर्मूला यूज कर कोवेरियंस फैन अब मेतन तीन मैं कलिंग होया रियल रिटर्न एक्सपेक्टेड रिटर्न अड़कर आगे वेड़ी रो बी के रियल रिटर्न रियल रिटर्न अड़क अड़क होया
value එකේ අපි බලමු කොහොමද ඒක හොයන්නේ කියලා අපි equal ගාලා මේ කලින් real return එකෙන් අඩු කරපු expected return අගය ගන්නවා ඊට පස්සේ ඒක වැඩි කරනවා stop b එකේ අගයෙන් ඊට පස්සේ අපි enter කරනවා එතකොට මේ විදිහට අපි chance එකන අපි ඒකේ දශම සංඛ්‍යා දෙකකට විතර හදා ගන්නවා ඊට පස්සේ අපිට පුළුවන් මේක drag කරගන්න අවසානට යනක कोवेरियंस कोवेरियंस फॉर्मूला इक्वल गाला एवरेज फंक्शन ओपन करला मिथन गेट कर क्लोज करला इंटोना तो मेरे कोवेरियंस कोवेरियंस फंक्शन अनुभव अभी इक्वल गाला कोवेरियंस फंक्शन ओपन करना सीओ वीएआर कोवेरियंस फंक्शन अभी कल वीडियो कटा कर पास अभी कोवेरियंस फंक्शन ओपन कर फंक्शन आर्ग्युमेंट मिथन एरे वन स्टॉक रियल रिटर्न सिलेक्ट करना एरे टू स्टॉक बी के रियल रिटर्न सिलेक्ट करना अभी ओके करना तोड़ में विदित अभी तो एक मास से गिना इड पर से अभी तो बोलूँ कोरिलेशन ने कोई ना कोरिलेशन ने का अभी बलम को हम द फॉर्मूला का ही फंक्शन का यूज़ कर ला होया नहीं किया अभी इस चलाम फॉर्मूला का यूज़ करूँ अभी इक्वल गाला को अभी खाली हाँ का तो कोवेरियंस से का सिलेक्ट कर ला ये आगे आप बेदना ब्रैकेट का ओपन कर ला इसके स्टैंडर्ड डिविशन एक सिलेक्ट कर ला इट पास एक रेडी करना स्टॉप बी के स्टैंडर्ड डिविशन के इट पास अभी ब्रैकेट क्लोज कर ला एंटर करना इट पास अभी फंक्शन यूज कर ला कोरिलेशन को है अभी फंक्शन को मतलब यूज कर ला कोरिलेशन को है अभी इक्वल डाला कोरल की फंक्शन का तमा कोरिलेशन होना फंक्शन अभी को फंक्शन ओपन कर लीट पास अभी फंक्शन आर्ग्युमेंट अरे वन स्टॉक ए के रियल रिटर्न देना अरे टू स्टॉक बी के रियल रिटर्न अभी सिलेक्ट कर ओके कर तो अभी आंसर देना इट पास अभी बोलवा पोर्टफोलियो रिटर्न का वेरियंस पोर्टफोलियो के स्टैंडर्ड डिविशन का होने अभी इसमें पोर्टफोलियो रिटर्न को होलें पोर्टफोलियो रिटर्न को होने इक्वल गाला अभी इसमें वेट स्टॉक ए के वेट का सिलेक्ट कर ला ये आगे अभी वेडी करान लो ना स्टॉक ए के एक्सपेक्टेड रिटर्न के अभी एक्सपेक्टेड रिटर्न का सिलेक्ट करना स्टॉक ए के इट पास अभी ए आगे एक स्टॉप बी के वेट सिलेक्ट कर ला ए आगे आप रेडी करना स्टॉप बी के एक्सपेक्टेड रिटर्न इट पास स्टॉप बी के एक्सपेक्टेड रिटर्न तोरना इट पास एंटर बनना तोड़ना पोर्टफोलियो के रिटर्न इट पास पोर्टफोलियो के वेरियंस अभी पोर्टफोलियो वेरियंस इक्वल गा अभी सलाम इसको केवल वेट का सिलेक्ट करना इट पास पावर टू साइन गा नंबर टू टाइप करना इट पास अभी आप रेडी करना इसको के वेरियंस के इट पास अभी एक ग्रीन लगने गा इसको बी के वेट का सिलेक्ट कर ला इट पास पावर साइन गा नंबर टू हाँ इट पास आगे वेडी करना स्टॉप बी के वेरियंस के इट पास अभी आए मतलब एक ग्रीन लगने नंबर टू गल इट पास मैं वेट दिखा वेडी करना सलाम स्टॉक ए के वेट अभी मतने दी मैं नंबर टू गल अभी वेडी ग्रीन लगने इट पास तम अभी स्टॉक ए के वेट सिलेक्ट कर ला इट पास एक आए वेडी करानी स्टॉप बी ए के वेट इट पास अभी अंतिम एक वैल्यू वेडी करना को वेरियंस
को वेरियंस क्रिएट करना विद्युतम फंक्शन ने पास मेक एंड पोर्टफोलियो के वेरियंस पास मेक स्क्वायर रूट पोर्टफोलियो की स्टैंडर्ड डिविएशन को इक्वल एसक्यूआरटी फंक्शन ने ओपन कर ला मैं पोर्टफोलियो वेरियंस सिलेक्ट कर ला ब्रैकेट क्लोज करना इट बस अभी एंटर करना तो मैं ये दिया था अभी पोर्टफोलियो के स्टैंडर्ड डिविएशन मैं कहता हूँ पोर्टफोलियो के ओवरऑल रिस्क है मैं वैल्यू को है अगर तरफ से आप ले प्लान इट बस मैं वेट पोर्टफोलियो के वेट का अड़बड़ी कर ला फिर रिस्क का मिनिमाइज कर अभी बल को अपने पोर्टफोलियो का हदा करने के लिए अभी इस इतना डेटा टाइम पर इतना स्लो की ऑप्शन इतना स्लो की ऑप्शन इतना एम ऑप्शन पेन अभी इतना फाइल गेल फाइल ऑप्शन गेल ऑप्शन ऑप्शन वाले गया मैं इधर अब डिंग लगा के ना एक ऐड इन स्कीन के लिए गया हम ऐड इन से के लिए है ना इतना गो की ने बटन को देन लगा इधर से अब डिंग मैं इधर टैब भी आपको ओपन लगा मैं क्या अब डिंग थी ना इतना स्लो है ऐड इन की ने अभी मैं क्या ऐड कर ला नहीं था मैं इतना टिक के दाग आन लो ना तो बटन मैं इतना मैं भी इधर ऑप्शन का पेन ना अभी इधर से मैं को ओके करना इधर से अभी स्लो की ने ऑप्शन ने गई है ना मेतन अभी तीन ऑब्जेक्टिव अभी उन्हें स्टैंडर्ड डिविएशन के पोर्टफोलियो के रिस्क का अवम करें अभी यही मेतन ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड डिविएशन की ना आगे वो कलिन मेक यूज कर लीन मेतन स्लो ऑप्शन डेटा टीका मेतन रीसेट कर लिंद मेतन वैल्यू का रीसेट करना इस बस मेतन ओके करना इट पास अब ऑब्जेक्टिव मे स्टैंडर्ड डिविएशन सिलेक्ट करानी इट पास अब स्टैंडर्ड डिविएशन की रिस्क अब रिस्क मिनिमाइज करानी इट पास अब रिस्क मिनिमाइज करानी पोर्टफोलियो यानी स्टॉक ए गे बी गे वेट अड़ अड़ कर अभी वेरिएबल सेल्स मे वैल्यू दिख सिलेक्ट करना इट पास अब मेतनी एडवर्ट गेल्ला मे वैल्यू देख सिलेक्ट कर वैल्यू देख आप मेतन कोहमत नंबर वन तमा एंडो बिंदु वा इक अड़ी तमा मे वैल्यू देख अभी हदंडो अभी इसलाम मे विदीट विशाल हो समान गल इकड़ो तो मे आगे मैं आगे इकट वा कुड़ाई हो सामान कीलता मेतन अभी इसलाम हदागंड तो आप सिलेक्ट कर मैं आगे आगे पोड़ी इकट वा मेतन इकहारी इकट वा पोड़ी कीलता अभी मेतनी हदागंड तो आप मैं सैन मेतन दाने इट बस अभी मेक ऐड करना इट बस देवनी अट आप मैं वेट सेल दिख सिलेक्ट कर ला इट बस अभी ये वैल्यू दिख वैडी हाव सामान विंडो ने बिंदु वाले वाला थोड़ा भी टाइप करने में था ना बिंदु जो ऐसे अभी एक ऐड करना इधर बस से तुम मैंने आता अभी सिलेक्ट करने में एक अकी ना सेल लेगा ये वैल्यू का आने वाले हैं एक अट्टा सामान विंडो ने हिंदा सामान लगने तो होला में था अभी एक देनो ये आगे बिना सेंड हुए इधर बस अभी मेरे को ओके करना थोड़ा भी मैं विंडो का के ना अभी मेरे स्लोगन ऑप्शन में देना इट बस आए मैं विंडो का दिना मेक विनस करना तो मेक ओके दिन इट बस अभी आप आंसर के ना मे विद्यटे पोर्टफोलियो के रिस्क हाई दशमिक लाखला इतकोट एक मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो के एक गंडन अभी स्टॉक ए के सीट तीस्तना का आयोजन करो स्टॉक बी ए के सीट हटा तक आयोजन करो ये अगे तम अभी स्लो ऑप्शन यूज कर लगा ये अब पोर्टफोलियो के समस्त रिस्क अटूने विद्यट मे ऐसे दिए इन्वेस्ट करना।